yes, that's a good news we got today, and it could not have been a better day that we got to know that the film is actually going in Cannes. It's like a dream come true. It's actually not even a dream, like it's just very magical. And I'm extremely happy. And talking about the continuity film, when I heard the concept for the first time, you know, I was so moved, because being in the industry for over a decade, we never really realized that, you know, that actually goes behind when we are shooting. You know, unfortunately we've exploited a lot of people in the making of, you know, the films, whatever we love. But when Deepak ji, narrated the story to me, I was so moved. I was like, we never really thought that, you know, we do this to people. So it was very, very... And then when he told me the character that I was playing, it was very different and difficult to play, because I am not very familiar with the dialect, with, you know, like a sabzi wali, as you all can see, that, you know, it was difficult, challenging, but it was totally worth it. And I'm really looking forward for you guys to see it. And tell me, how do you all like it? And how excited you are today for the special scene? I am extremely, extremely happy and thrilled, because I see all my loved ones, my family, my friends and my cast and you guys here to see the film. So really looking forward for it. Thank you so much. Look, center. Yes. मैम, आज आप स्क्रीन पर आई कंटिन्यूटी मैम की फिल्म को लेकर कितने एक्साइटेड हैं, कितने दिल हैं, क्या कहना चाहेंगे? I'm so excited for this because first of all, I'm a foreigner, and it's been just like 1 year that I'm in India. So this is such a big deal for me. This is like a huge opportunity that Deepak sir offered me. And also, I don't come from an acting background. I come from a reality show background. And I was just finishing my reality journey, which is Piz Villa, and I won it. And obviously I got affected by people telling me that you cannot break it through acting because it's hard, but we did it, and here is our first movie, my first ever movie, in just a span of 1 year, so I cannot be more proud of myself than this. So you enjoyed the process in doing the movie? Yeah, obviously, like, the process was amazing, because I didn't thought that I would fit in that role, and also I didn't want to be portrayed as this cute foreigner who cannot speak Hindi. I had dialogues, and I was like in a sari, so that was something that I was looking forward to, and not like that item foreign girl that everyone like can see you doing. Your favorite Bollywood actor? Oh my God, Nawazuddin Siddiqui. Thank you. Thank you guys. प्रोसेस कुछ नहीं है, बहुत अच्छी स्क्रिप्ट बनाई है, बहुत अच्छी फिल्म बनाई है, सबमिट किया, उनको अच्छा लगा, उन्होंने अडॉप्ट किया उसको. अगर अच्छा काम करोगे तो वो बुलाएंगे. इससे पहले भी मेरी दो फिल्म कांस में और एक फिल्म एकेडमी अवार्ड्स में जा चुकी हैं. ठीक है, देखो, अगर इसको देखो आप और ये देखो तो ट्रांसफॉर्मेशन और बाकी फिल्म देखने का. और ये व्हेन आई सॉ हर तो इट वाज लाइक कि ये कहती है मैं रोल कर नहीं पाऊंगी डायलॉग. मैंने कहा कोई बात नहीं, इसका भी ट्रांसफॉर्मेशन हमने किया. कोई सिर्फ ये कास्ट एंड क्रू के लिए और सिर्फ दोस्तों के लिए रखी है स्क्रीनिंग, बिकॉज हम ऑफिशियल स्क्रीनिंग नहीं कर सकते, बिकॉज हमारी फिल्म सबमिशन में चली गई है. इसलिए ऑफिशियल स्क्रीनिंग हम 31 मई जब तक कांस डिक्लेयर नहीं होता तब तक नहीं कर सकते. ये कास्ट क्रू के लिए हमें परमिशन लेके हम लोगों ने आज कर रहे हैं, जिसमें नो मीडिया नथिंग कुछ भी हम किसी क्रिटिक्स को नहीं दिखा सकते, सिर्फ कास्ट क्रू को दिखाएंगे. आगे का प्रोसेस क्या रहेगा, कहाँ रिलीज करने का प्रोसेस? कुछ नहीं, OTT प्लेटफॉर्म्स आर ऑलरेडी इन टच टू गिव, बट आई एम होल्डिंग इट टिल 31st of March. कि एक बार कि 31st of March तक हमारे क्या कांस में, कि जब तक कांस में फिल्म है तब तक हम किसी और प्लेटफॉर्म में कहीं और सबमिशन नहीं कर सकते. उसके बाद ये नेशनल फिल्म में जाएगा, इफ़ी में, जो हमारी अपने इंडियन का होता है उसके अंदर. मैंने आपको पहले बोला कि जब ही ऑफर्ड मी द फिल्म आई वाज एक्चुअली सो मूव्ड, बिकॉज जब मैंने स्टोरी सुनी आई रियलाइज्ड आई एम इन द इंडस्ट्री फॉर ओवर अ डेकेड. आई स्टार्टेड ऑफ एज अ मॉडल, कितने सेट्स पे मैं गई हूँ, बट मैंने कभी सोचा ही नहीं कि हमने जाने या अनजाने में कितने लोगों को एक्सप्लॉइट किया है. एंड चंपा के थ्रू, यू नो, दैट्स अ मैसेज एंड एन अपील टू एवरीबडी, बिकॉज हम सब इस इंडस्ट्री में हैं, दैट हम उन लोगों के लिए ज़्यादा कंसर्न और ध्यान रखें, यू नो,
जिनके लिए शायद वो एक दिन का यू नो रोजी रोटी ही उनका यू नो दैट्स देयर सर्वाइवल. सो इट्स अ वेरी थॉटफुल यू नो आइडिया एंड अ थॉट बिहाइंड द फिल्म विच रियली मूव्ड मी. आई वॉज सो इम्प्रेस्ड. आई वॉज लाइक ये हमने सोचा ही नहीं यू नो इतने सालों में. So I'm really looking forward. आप लोग फिल्म देखो और हमें बताओ कि you know how do you guys like it. Ma'am, how Deepak sir has given you the confidence to be a part of this film? I think that Deepak sir is not just a producer or a director or someone that have been a part of this movie. He was also like a casting director. He could see in her beauty someone who can be a sabzi girl, which like I think nobody could have seen before. Otherwise, we could have seen her in such role. Someone who can see through a foreigner, a girl who can pull out that Punjabi role and pull the those words or those lines in Hindi. And also the idea, I don't want to give spoiler, but the idea of the movie, I've never seen it before, and such a smart idea. And I think that's something that people will be for sure like proud of. It's like an OTT material, it's a theater material, it's everything. And I'm looking forward that all of you see the hard work that have been behind Continuity. Deepak sir, anything else we can see from your side after this? हाँ हाँ, देर आर ऑलरेडी बायोपिक्स ऑफ माइन ऑलरेडी ऑन रोल. ठीक है ना, तो आई एम ऑलरेडी इन द प्रोसेस ऑफ मेकिंग बायोपिक ऑन योगेंद्र यादव, हु वॉज द ओनली पर्सन अलाइव फ्रॉम द टाइगर हिल, कारगिल वॉर के यहाँ. ही वॉज शॉट विथ 17 बुलेट्स बट ही इज स्टिल अलाइव. ही इज इंडियाज यंगेस्ट परमवीर चक्र होल्डर. आई एम ऑलरेडी राइटिंग उसके अंदर. मैं आपको और इंट्रोड्यूस करना चाहूँगा, मेरे साथ चिराग जी हैं. चिराग जी आइए ना, हमारी फिल्म के पार्ट हैं. और प्रोड्यूसर साहब आइए ना प्लीज़. ये दोनों शख्स भी हमारी फिल्म के अहम पार्ट हैं. आइए. और रावी जी आइए ना आप भी, ये हमारी टीम के कोर मेंबर हैं. प्लीज़ थैंक यू. ये हम लोग और दीपायन दादा हैं उधर. दीपायन दादा आ जाइए ना, एक फ़ोटो कर लें उसके बाद फिर पिक्चर देखें जल्दी से. बहुत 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 प्यारी फिल्म है. और जो हमारे एक्ट्रेस हैं फाल्गुनी जी, उन्होंने बहुत प्यारा काम किया है. डायरेक्शन स्पेशली जैनी मैम बहुत कमाल की डायरेक्शन करती हैं. और इंडस्ट्री जिसमें हम देखते हैं कि बहुत ही चकाचौंध है, अच्छी फिल्में बन रही हैं, लेकिन उसके अंदर के जितने छोटे छोटे बारीक पॉइंट्स हैं उसे दिखाया गया है. कैसे छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, कैसे सर्वाइव करना पड़ता है लोगों को. और कुछ गलत लोगों की वजह से, कुछ गलत लोगों की वजह से कैसे किसी और को तकलीफ में आना पड़ता है. तो मेरी रिक्वेस्ट है कि इस फिल्म को जितना ज़्यादा प्यार दे सके, जितना ज़्यादा स्प्रेड कर सके, ताकि जितने गलत लोग हैं वो सुधर जाएं और इस फिल्म को और करीब से और दिल से प्यार करें. देखो, जैनी मैम ने ये दिखाने की कोशिश की है कि अपनी कंटिन्यूटी के चक्कर में दूसरों की कंटिन्यूटी खराब ना करें. यानी कि जिसका भी जो भी काम है, जिसने जो मेहनत की है, उसे उसका हक, उसका पैसा सब टाइम पे मिलना चाहिए और सबके साथ ईमानदारी के साथ काम होना चाहिए. और यही मुद्दा है इस फिल्म का. बोलो फिल्म के बारे में. फिल्म बहुत ही ज़्यादा प्यारी है और एकदम रियल है. जो होता ही है एक्चुअल में वही दिखाया भी गया है. और मैम की एक्टिंग बहुत ही अच्छी थी, बिल्कुल रियल लग रही थी. हम लोग कनेक्ट कर पा रहे थे एज एन ऑडियंस. और डायरेक्शन बहुत अच्छा था, सब ने बहुत अच्छा काम किया है. मैं तो यही बोलूँगी कि बहुत प्यार दें इसको, जितना स्प्रेड कर सकते हैं उतना कीजिए. ऐसी रियल स्टोरीज हमें बहुत कम देखने को मिलती है, तो यही रियलिटी है. और लोगों तक ये पहुंचाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ही ऐसी मूवीज़ बनती है. और इसी के माध्यम से हम लोग लोगों तक ये चीज़ें पहुंचा सकते हैं. थैंक यू सो मच. थैंक यू. पहले आप बताइए आपको फिल्म कैसे लगी. ये होता है हमसे भी. यस कि मैं चंपा बन सकती हूँ, कि मैं चंपा कर सकती हूँ. कर सकती हूँ तो आई थिंक समवेयर आई वॉज अ बिट कॉन्फिडेंट, बट क्या मैं लग सकती हूँ. आई मीन द होल टीम फॉर द लॉन्गेस्ट दे डिडंट बिलीव. दे सेड ये चंपा नहीं लग सकती, बिकॉज मैं ऐसी ड्रेस में गई थी एंड दे सेड चंपा ये नहीं हो सकती. बट देन दीपक जी ट्रस्टेड मी एंड ही सेड नो आई हैव सीन दैट इन हर, वो कर लेगी. एंड आई ट्राइड माय बिट. चीट की बात दिखाई है फिल्म में, चीटिंग करने को. कभी रियल लाइफ में कैसा आपने हुआ है कि चीट किया हो?
Not really. I mean, अनजाने में अगर किसी ने किया हो तो I can't really say. But ऐसा कभी ऐसे disheartening मेरे साथ नहीं हुआ and I would like to apologize अगर कभी मेरी तरफ से किसी के साथ हुआ and specially in filming because फिल्मों से मेरा सच्चा प्यार है तो अगर मेरे प्यार के चक्कर में किसी का कभी दिल दुखा हो जैसे चंपा के साथ हुआ तो I would like to apologize. But yeah. Yes, yes, yes. That's absolutely true. क्योंकि जैसे मैंने बोला कि I'm in the industry for almost a decade. I started off as a model. तो 100-200 sets पे मैं गई हूँ and I'm sure कहीं ना कभी ऐसा हुआ होगा जिसका हमें idea ही नहीं था और हो सकता है चंपा के जैसे किसी की life ख़त्म हो गई हूँ. तो यू नो इट वॉज़ अ मिरर एंड अब उसके बाद से जब से मैंने चंपा शूट किया है कॉन्टिन्यूटी शूट किया है तो एवरी सेट दैट आई गो टू मेरा ध्यान रहता है यू नो फॉर द स्पॉट आई लुक आउट फॉर द स्पॉट एंड यू नो फॉर द असिस्टेंस एंड एवरी थिंग सो दैट्स अ चेंज इन मी एज अ पर्सन एंड एज एन आर्टिस्ट. अभी तक तो मुझे एक्चुअली सिंकिंग नहीं हुआ है बिकॉज आज सुबह ही हमें पता चला आई वॉज एनी वेज गेयरिंग अप फॉर द स्क्रीनिंग एंड सुबह सुबह यू नो दीपक जी कॉल सेइंग द फिल्म इन कांस एंड आई सेड एक बार फिर से बोलो द फिल्म इज इन कांस. सो यू नो बचपन से मुझे आई बिलीव इन मैजिक एंड इट हैज जस्ट कम ट्रू. Yes, I'm doing a South film, which is primarily a South film, but it's a pan-India release. We are hoping the release in next 2 months. So I'm really looking forward for that as well. मैं चाहती हूँ दर्शक ये मुझे बताए कि उनको मेरा काम कैसा लगा बिकॉज हम आप लोगों के लिए फिल्में बनाते हैं एंड आप लोगों का प्यार चाहिए आज और हमेशा बिकॉज फिल्में मेरे साथ लास्ट दम तक रहेंगी तो आई वॉन्ट एवरीबडी टू लाइक मी एंड लव माई वर्क टिल द लास्ट ब्रेथ. थैंक यू सो मच. थैंक यू. तो बहुत ही सही एकदम हार्ड हिटिंग थी और अभी तक मैं उस जोन से बाहर भी नहीं आ पाया हूँ. सो यही है कि एक बहुत अच्छा मैसेज है नॉट जस्ट फॉर फिल्म मेकर्स स्पेशली फॉर फिल्म मेकर्स और सब लोगों के लिए क्योंकि एक मूवी इसलिए भी बनाते हैं कि मैसेज कन्वे पाए और एक इंसानियत और रहे. तो हम फिल्म के ज़रिए जो सब लोगों को एंटरटेन कर रहे हैं हम अपना आर्ट भी दिखा रहे हैं तो उसी के साथ साथ अगर हम थोड़ी बहुत इंसानियत भी कर पाए और थोड़ा प्यार मोहब्बत कर पाए स्पेशली आप लोगों से हम हैं स्पेशली जो लोग लेबर क्लास हैं या जितने हैं उन लोगों से हमें और हमारे हम लोगों से वो हैं तो हम साथ मिल के रहें एकजुट होके रहें और ऐसी करके फिल्में बनाते रहे जिससे समाज भी खुश रहे फिल्म वाले भी खुश रहे और काम करने वाले भी खुश रहे. सॉरी हाँ तो मेरी वेब सीरीज़ है वो अप्रैल में आ रही है एंड मैं एक्टर भी हूँ और मुझे ये चीज़ पता है क्योंकि मैं जब पहले एक्टर नहीं था तो मैं चीज़ें देखता था सेट. तो यही है एक बहुत अच्छा जैसे मैंने बोला एक बहुत अच्छा मैसेज है तो हम सबको फॉलो करना चाहिए नॉट जस्ट इन द फिल्म पर नॉर्मली भी अगर कोई दिखे बाहर कोई अगर बंदा लेबर है या वेजिटेबल वेंडर है तो थोड़ा प्यार से अगर कुछ अच्छा नहीं कर सकता तो बुरा तो बिल्कुल मत कीजिए. थैंक यू. आई थिंक द मूवी इज ब्रिलियंट एवरीबडी एक्टेड रियली रियली वेल द कॉन्सेप्ट इज एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल. आई फील जो हम एक क्लास को निगलेक्ट कर देते हैं अपनी सक्सेस को आगे ले जाने के लिए इट इज़ वेरी वेरी गुड मैसेज फॉर द एंटायर सोसाइटी दैट वी लिव इन that every class, every job, every work that people do, it's very important. हमें सबका ध्यान रखना चाहिए सबको ध्यान देते हुए आगे चलना चाहिए and she acted brilliantly. I absolutely loved it. I literally had goosebumps. I loved the concept absolutely. Reality of this industry or not, I can't say much, but the picturization was perfect. I absolutely loved that. Thank you. जी हमें तो काफ़ी सालों के इंडस्ट्री में तो इंडस्ट्री की ही कहानी थी तो इस कहानी से हमने खुद को जुड़े हुए रखा खुद को जुड़े हुए पाया भी. तो आशा करते हैं कि इस प्रकार की फिल्में लोगों तक पहुँचे जिससे कि लोग जानते हैं कि फिल्म इंडस्ट्री मतलब एक ग्लैमर की जगह है तो उन लोगों को पता चले कि इस ग्लैमर के पीछे इस सोने के पीछे जो आग से लोग जलते हैं उनकी मेहनत है. तो बस यही जो पहुँचाना चाहते हैं यही है. नहीं भगवान की दया से मुझे इंडस्ट्री में अभी तक इस प्रकार का एक्सप्लॉयटेशन नहीं सहना पड़ा ये भगवान की दया रही है.
बट फिर अपना अपना नसीब भी है कि आप अपने आप को कैसे कैरी करते हो तो सामने वाला भी आपको वैसे ही कैरी करता है। नहीं, जैसे चिराग ने कहा कि ये हमारी इंडस्ट्री की जो जो क्या बोलते हैं हार्श रियलिटीज है वो बताया गया है। सो अच्छा लगा ये इस प्रोजेक्ट में काम करते हुए। हालांकि जो दर्शाया गया है दैट इज मे बी अराउंड 25-30%, बट देन दीज आर द रियलिटीज विच हैज़ टू बी शोन एंड आई थिंक इट हैज़ कम आउट वेरी वेल। आई होप यू ऑल ऑल्सो लाइक दिस मूवी। हाँ जी, कांस जैसी बड़ी फिल्म फेस्टिवल पे कोई भी फिल्म जो जाती है तो उसका पूरा कास्ट एंड क्रू एक्साइटेड होता है। देयर इज एब्सोल्युटली नो डाउट अबाउट दैट। सो वी आर नो डिफरेंट, सो वी आर होपिंग दैट वी विन समथिंग देयर इन कांस एज़ वेल। वी मेड इट एंड नाउ द बेस्ट विल विन, बट जो हम लोग वहां तक पहुंचे वो भी एक बड़ी बात है। इट्स नॉट समथिंग दैट कैन बी इग्नोर्ड। सो कांस उसके बाद और भी तो फ्यूचर है। बहुत अच्छा बना है, सब लोग बोल रहे हैं, सबका फीडबैक बहुत अच्छा है। और दीपक जी बहुत अच्छे दोस्त है, तो एक दिन मतलब वो सामने से हर दिन देखता है मुझे, इसलिए बोला कि तुम जैसे मतलब मैं नॉर्मली मैं डायरेक्टर ही हूँ, तो मुझे देख के वो कैरेक्टर पोर्ट्रे किया था और बोला कि तुम्हें करना ही पड़ेगा। दैट्स व्हाई मैंने कर दिया छोटा सा ही। मुझे तो BTS दिख रहे थे कि मैं ऐसी हूँ, फ्लोर में मैं ऐसी रहती हूँ, तो मुझे तो सिर्फ मेरा BTS लग रहे थे, पर सब लोगों ने बोला कि अच्छा है मेरा कैरेक्टर। और मूवी जो है कंटेंट के हिसाब से जो हमारा इंडस्ट्री का सच है वही दिखाया। कभी कभी क्या है ना, ट्रू लोग देखना नहीं चाहते, पर दिस इज़ द ट्रू एक्चुअली, तो ऐसा होता भी है, पर ऐसा नहीं होना चाहिए। सबको इस चीज़ के लिए केयरफुल होना चाहिए और सबका मतलब ये केयरफुली हैंडल भी करना चाहिए कि जो जिसका जो रोल है वही अच्छे से करे तो अच्छा है। नहीं, प्लानिंग पहले से ही था क्योंकि फेस्टिवल ओरिएंटेड हमने पहले ही सोचा था, पर सडनली बड़ा कुछ हो गया। मतलब फेस्टिवल सोचा था पर इतना बड़ा नहीं सोचा था। और कल ही हमारे पास गुड न्यूज़ आया है कि ऐसा हुआ है, तो आगे भी होंगे, मतलब और भी बड़ा बड़ा फेस्टिवल सोच रहे हैं कि उसमें भी सबमिशन हो जाएगा। नहीं, ऐसा नर्वस कुछ नहीं है, ये तो नेचुरल चीज़ है, हर दिन ही होता है, तो ऐसे नर्वसनेस नहीं ना। वो तो एक रेस होता है, रेस में चलेगा, पर दौड़ने के बाद ही पता चल जाता है कि हम जीतेंगे कि नहीं, तो जीतने का ही तो शौक है अंदर से, तो शायद वो जीत जाएंगे। ओके, थैंक यू सो मच। इट वॉज हार्ट फेल, इट वॉज रियली हार्ट टचिंग एंड आई हैव नेवर सीन फाल्गुनी लाइक विथ सो मैनी इमोशंस एंड एवरीथिंग इन वन फ्रेम, सो इट वॉज रियली अमेजिंग टू सी हर। एंड एज एवरीवन सेड द कंसेप्ट इज अमेजिंग एंड इट्स न्यू, वी सर्टनली लाइक ओवरलुक सो मैनी पीपल वाइल डूइंग आवर ओन वर्क लाइक सेल्फिशली, सो इट वॉज नाइस। जी हाँ जी हाँ जी, माय तेलुगु मूवी विल बी रिलीजिंग लाइक इन 2 months, सो आई हैव जस्ट कंप्लीटेड दैट, आई विल बी गोइंग फॉर प्रमोशंस। थैंक यू सो मच। बहन बनी थी, शी इज ऑल्सो इन अ ड्रेस, चंपा की बहन, और मैं सौंदेश की स्टाइलिस्ट बनी थी। एंड आई वाज द टॉय वेंडर।